एक नन्हा हिरन जंगल के जाल में फंसा हुआ तड़प रहा है। शिकारियों का साया करीब आ रहा है। इसी दौरान एक छोटा सा खरगोश इसकी मदद के लिए आगे बढ़ता है। वो हिम्मत नहीं हारता। अपनी नन्ही जान को खतरे में डालकर खरगोश जाल को कतरता है और हिरन को आजाद कर देता है। साल गुजर गए। वो नन्हा हिरन अब जंगल का एक ताकतवर बादशाह बन चुका है। आज वही खरगोश एक बड़े शिकारी के घेरे में है और बचने की कोई राह नहीं। लेकिन वही हिरन अपना एहसान नहीं भूला। वो अपने दोस्त की जान बचाने के लिए ढाल बन गया। आज की मदद कल की जिंदगी बन सकती है। नेकी कभी जाया नहीं होती।